नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। मैं आपका दोस्त फिर हाजिर हूँ आपके लिए स्वास्थ्यवर्धक जानकारी को लेकर। आज हम बात करेंगे दोस्तों कान के बहरेपन को लेकर। अगर कान में दर्द रहता है, मवाद आता है, कीड़ा घुस गया हो या कान से अजीबोगरीब सीटी से ऐसी बजने से आवाज़ आती हो, उसके रामबाण घरेलू नुस्खों के बारे में, जिससे आप इस समस्या से निजात पा जाएंगे। तो आइए जानते हैं दोस्तों कुछ घरेलू उपायों के बारे में। अगर कान में से पीव यानी मवाद आता हो तो इसका पहला प्रयोग है दोस्तों, फुलाए हुए सुहागे को पीसकर कान में डालकर ऊपर से नींबू के रस की बूंदें डालने से मवाद निकलना बंद हो जाता है। मवाद यदि सर्दी में है तो सर्दी मिटाने के उपाय करें। साथ में सरीवादी वटी 1 से 3 गोली दिन में 2 बार व त्रिफला गूगल 1 से 3 गोली दिन में 3 बार सेवन करनी चाहिए। और दूसरा प्रयोग है दोस्तों, शुद्ध सरसों या तिल के तेल में लहसुन की कलियों को पकाकर 1 से 2 बूंद सुबह शाम कान में डालने से फायदा होता है। अगर कान का बहरेपन की समस्या है तो उसमें पहला प्रयोग है दोस्तों, दशमूल, अखरोट अथवा कड़वी बादाम के तेल की बूंदें कान में डालने से बहरेपन में लाभ मिलता है। और दूसरा प्रयोग है दोस्तों, ताजे गौमूत्र में 1 चुटकी सेंधा नमक मिलाकर हर रोज कान में डालने से 8 दिनों में ही बहरापन में फायदा होता है। और तीसरा प्रयोग है बहरेपन के लिए, आंकड़े के पके हुए पीले पत्ते को साफ करके उस पर सरसों का तेल लगाकर गर्म करके उसका रस निकालकर 2 से 3 बूंद हर रोज सुबह और शाम कान में डालने से बहरेपन में फायदा होगा। बहरेपन का ही चौथा प्रयोग है दोस्तों, करेले के बीज और उतना ही काला जीरा, इनको मिलाकर पानी में पीसकर उसका रस 2 से 3 बूंद दिन में 2 बार कान में डालने से बहरेपन में फायदा होता है। और पांचवा प्रयोग है दोस्तों, कम सुनाई देता हो तो कान में पंचगुना तेल की 3-3 बूंदें दिन में 3 बार डालें। औषधि में सरीवादी वटी 2-2 गोली सुबह, दोपहर और रात को आपने लेनी है। कब्ज ना रहने दें। भोजन में दही, केला, फल व मिठाई ना लें। अदरक का रस कान में डालने से कान के दर्द, बहरेपन व कान के बंद होने पर लाभ मिलता है। अगर कान में से सीटी जैसी आवाज़ आती है तो लहसुन व हल्दी को एक रस करके कान में डालने पर लाभ होगा और कान बंद होने पर भी यह प्रयोग हितकारक है। अगर कान में कीड़ा चला गया हो तो दीपक के नीचे जमा हुआ तेल अथवा शहद या अरंडी का तेल या प्याज का रस कान में डालने पर कीड़ा निकल जाता है। सरसों या तिल के तेल में तुलसी के पत्ते डालकर धीमी आंच पर रखें। पत्ते जल जाने पर उतारकर छान लें। इस तेल की 2 से 4 बूंदें कान में डालने से सभी प्रकार के कान दर्द में लाभ होता है। तो दोस्तों ये थे कान के रोगों के कुछ घरेलू उपचार। आगे भी हम आपके लिए ऐसी स्वास्थ्यवर्धक जानकारी लेकर आएंगे। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।